अगर आप रोजाना तनाव और बेचैनी महसूस करते हैं, तो गार्डनिंग करना शुरू कीजिए। पौधों के साथ समय बिताने से शरीर में एंडोर्फिन रिलीज होता है, जो तनाव को कम करने में काफी हद तक मदद करता है और आपके मन को सुकून देता है। गार्डनिंग मानसिक शांति का सबसे अच्छा अगर आप रोजाना तनाव और बेचैनी महसूस करते हैं, तो गार्डनिंग करना शुरू कीजिए। पौधों के साथ समय बिताने से शरीर में एंडोर्फिन रिलीज होता है, जो तनाव को कम करने में काफी हद तक मदद करता है और आपके मन को सुकून